तक बस हम ही आए और अभी कोई भी नहीं आया बस टाइम तक। अब जो हमारे साथ थे बस वही आए हैं फ़िलहाल। अभी उसापी नहीं आई है, उसापी आती हैं तो फिर मैं आप लोग को दिखाती हूँ। बहुत शोर हो रहा है। बर्थडे कल यहाँ आ चुकी है। बहुत ही हसीन लग रही है। बाहर हम लोग गए थे शूट करने, इतनी ठंड थी मेरे को तो कुंगड़ गई है भाई। जाहिर सी बात है, सर्दी इतनी मेरे हाथ आपसे भी ज़्यादा बर्फ हो गई। ये है हमारी बर्थडे गर्ल। नेल पॉलिश लगाई है मैंने, वो भी नहीं लगाई। ये पाउच मैंने दिया था, है ना? बहुत अच्छा, थैंक यू। दिया था जी, दिया मैंने दिखावा था ना, जानबूझ के कि मैंने दिया था। हेलो, क्या क्यों हो रहा है? सही हो गया। बाहर हम टिकटॉक्स बना के आए और बाहर हमारी कुल्फ़ी जम गई है। चलो पक्की पे खाना खुल गया। ये भूखे लोग आ गए फ़ौरन, बाहर से उठ के फ़ौरन आ गया रोटी। बिरयानी है मीरा, बिरयानी नहीं है, खुशबू आ रही है। चला दिखाएं कैसा है, मज़ा आया है ना? अभी अक्सर आपने दूसरा वहाँ पे बाहर कप पी लिया है। चलो उधर चलो। खाने में ये नान, कौरमा और बिरयानी। अब जैसे प्लेटें भर के मैं टेबल पे लेके जाती हूँ ना, आप लोगों को साथ साथ दिखाती हूँ। बस कर दो, जब खाना लग गया शुरू हो गया तुम फौरन नहीं आई। तो मैंने बना अब लिया लोग ही है पहले। अच्छा ठीक है, जाओ। ये अब हम खाना खाने लगे हैं। उसापी की फोटोग्राफरी शुरू हो गई है। अशमाम वगैरह उधर खड़े हैं और उधर बाकी सब खाना खा रहे हैं। फैन मंगवाए हैं खान मामू ने उसापी के लिए, ये वो खा रहे हैं। सारा नहीं लेना था। चलो बहुत बड़ी फिल्म है, खुद आज भी देखूं। कैमरा कटिंग होने वाली है। चलो हैप्पी बर्थडे Day to you, happy birthday to you, happy birthday dear Uswa, happy birthday to you. साथ साथ है ना सब कुछ। अब याद है क्या? फातिमा हैप्पी बर्थडे टू यू, कह दो जल्दी से, बोलो फातिमा। हाँ वो की डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है। आशी मामू और मम्मा केक बांट रहे हैं। ये लो, दो ब्लॉगर। चलो सभी अपनी जुबान दिखाना केक खाने के बाद हुई है गंदी। जो स्वापी के क्लच का फ्लेक्स देख रहे हैं। पूछते जाओ ना सबसे। चलो चलो पढ़ो। चलो जी, चलो जी, चलो। मेरा कहाँ है मेरा? पूरा केक बच्चे तो क्या हो गया? अरे कैमरा मैन को कुछ हो गया, पानी गिल्ला करके मारो। नहीं हो ये जाएगा। तो देखना। मुंह काला करा कर आ गई है। यार पानी में थोड़ा गिल्ला करके। मेरा हाल इन्होंने बहुत बुरा किया। मेरा किधर आ इन्फेक्शन हो जाना। अच्छा इधर इन्फेक्शन की बच गई उस तक। इधर देखिए मेरा वॉच का हाल देखा है अपनी, इसका वॉच का। कोई बात नहीं, मेरे अब देखिए इधर आ, जा रहे कितनी नैश आ गई। इधर आ, चल चल। यार रुक जाओ, मेरा अक्सा भी है। मेरे भी काला खिलंदी। अल्लाह ही जानता है, अल्लाह ही जानता है। अल्लाह, मेरे सारे कालक मिलदी। इधर भी कालक ही कालक। लाना तो तुम पे। एक गिल्ला करके ऊपर नहीं कहने। यार मेरा ये अंदर चल जाना, बाथरूम चल चल। मेरा मेकअप। मुंह दो, चल। मैं अंदर नहीं आ सकता, दरवाजा खुला दिखना। इसको पावर रख। मैं नहीं रख सकता। हाल बेहाल कर लिया अपना अपना, ठीक है। अंदर का हाल देखो।
सिर्फ इनका मुंह बचा हुआ है, सिर्फ इनका मुंह बचा हुआ है, सिर्फ इनका मुंह बचा हुआ है। वसीम भाई आराम से नीचे आ जाए, आप भाग गए सबको करके। आ जाए आराम से, कोई बात नहीं, हम घर पकड़। मुझे ना लो भी यार। उस बात तुम अंदर आके मुंह दे, बैठो यार, तुम्हें मुंह दे, कितनी देर- चले मुंह दे। खुद प्यार से इधर लगा मैं ना वाला सीन में लगा दी तो मुंह ते लाना ऐसे मैंने छड़ दी ला लो इतना नहीं ना छड़ दी ला मम्मा के भी तो लगाओ। हां मेरे नहीं आंटी ने मुंह ते ला लो भाई मेरे नहीं, मेरे पीछे पड़ गए। हाथ तेरी आवाज भाई शाबाश ये चीज शाबाश ये ठीक है। तो ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਛੋੜਵਾ ਲਿਆ ਪਿੱਛੋਂ ਆ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤਾਜੀ ਇਹ ਜਦੋਂ ਕੇ ਹੱਥ ਦੇ ਹੱਥ ਲਾਉਂਦੇ ਤੇ ਥੱਲੇ ਡਾਲਾ ओ बाथरूम चले गए भी करना। मैं कहती था मेरे रोज पर ये तंग करना ये मजा होगी क्या भाई शादियां तो हो गई ला ला भाई इधर भाइयो चुप करके भाइयो केक ला ला फिर कल हाई दिलाओ तुम केक लग जाए। आज मैं मीटिंग करने लगी मुझे कहीं से भी किसी ने भी पकड़ लेना। सबका मैं ही पकड़ा दूं प्रिंगल तुम्हारे मामू आशी कहाँ है? रीता और आशी मम्मी पूछी मामू, पूछी मामू को बुलाते हैं। इधर एक हिंदू हमारे होने। क्या क्या अक्सर अच्छा मंजूरी का हूँ मैं। ये लो। थैंक यू। अभी ओपन करो। मेरे मतलब वो आपने खुद लिखा है? थैंक यू। खुद लिखा है? खुद लिखा है? एक बंदा रखिया सी मैंने फैक्ट्री। सर इसमें क्या है? क्लैपिंग करा सारे शूटिंग नहीं कर दो आप तनहा तुम कर दो मैं तुम्हें मार इसका भी खोल के देख लो जरा भी इधर ही खोल के चेक कर लो जरा इसको बंद करो मेरा भी इसको बैठ ये इधर रख दो मुझे। बहुत अच्छा। यही चाह रही थी यही चाह रही हूँ। तो मैं ये पसंद था ना तो मेरे का ले शो बांध रही है। मुंह धो लेते हैं है खोल के तो देख जरा फ्यूम है। हाँ जी कैसे करो हल्का सा उधर मम्मी आशा को भी करके दिखाओ करो भाई चेक करो उधर भाभी को भी चेक ये करो मेरा। चेक करें भाई इसकी खुशबू नहीं जाती मीना अभी मीरब का भी है पड़ा अच्छा जी ये ऐसे किलो इधर रखते हैं जमांदरूड़ी। हैप्पी बर्थडे टू यू एक्टर हसीना च वैसे भी साडा हराम बाकी पढ़ती टूथपेस्ट यूज करना छापड़ी मुझे कहती है ना छापड़ी खुद तो छापड़ी। ये मामी खोलना कैसे है? खोटी कर दो उसकी तो कर दो यार काली बनी सारा कुछ साइड से छोड़ पता नहीं कौन सी आगे ऐसी पीछे घर जाके कर वो दूसरे नहीं मैं लेके आई वो मुझे लगा के चेक करो मुझे लगा के चेक करो मुझे लगा के चेक मुझे भी लगाओ मेरे दुपट्टे से जल्दी से है
थैंक यू मीरा मीरा। के भी क्लैपिंग करना जल्दी से। खोल ना। चिपक गई फिर से सारी। अब वापस वेट करना। ये याद है? ओए होए एक और नहीं, एक पीछे। वो ये है नीचे, सबसे नीचे। आपको याद है? बहुत ये आपकी बर्थडे। ये देख। ये देखो, फोकस कर। अब ये छुपा के रखेगी कि ये ना कोई देखे। अब घर जाके दिखाएंगे। मैं फोकस करवाते हैं एक चलो सेकंड। बंद करो। कहाँ गई वो पिक्चर जो सबसे? यार पीछे वाले को भी जगह दे दो। ये वाली दिखाई है। ये बच्चों ये देखो सारे। फोकस करो, फोकस। चल मीरा, अब इसको समेटो। लाभ कराओ मुझे। बिलावल समेटे। बिलावल समेट इसको। बिलावल समेट। दादा के पास डायरी। काला मुंह कराया हुआ है। मुंह काला करा के दिया तुम्हें डैडी ने। थैंक यू सो मच। इसको इस पे समेट। तो दिल नहीं करता। ਅਸੀਂ ਐਸੇ ਨੇ ਕੀਤੀ। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। बहुत प्यारा है। चल दीदा इधर हो ना उनको मैंने भी तेरी मां ने तू शुक्रिया। ये किसकी तरफ से है? ठीक है कोई बात भाई मान की तरफ से। आपकी तरफ से। थैंक यू शुक्रिया नुमान भाई। और ये किसकी तरफ से? और ये तुम्हारे नहीं बीबी, ये हमें भी है नुमान भाई ने। हर चीज में मन मार क्यों उनकी तो गुजर चलो मैं जाना थी खोल दो। है भी खोल दो। अक्सा भी दिखाओ। अक्सर की चीजें खोलो तुम। मेरे हाथ में कपड़े हैं। मेरे हाथ बहुत प्यारा है अक्सा। थैंक यू अक्सा भी। थैंक यू चले जी। शुक्रिया। कोई मसला नहीं। मम्मा इसको समझा ले अपनी। ये भी है, ये भी संभाल लेती हूँ। मम्मी ने सारी पकड़ा दी है, संभाली जा। किधर गई है? अभी निकालना भाई, किधर गई है? से है। हाँ जी। तो ला मैं लेडीज हूँ। अब ये वापस दे दो। ये लड़के लगाते हैं यार। पर इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। मेरा बंदा जिंदाबाद। मैं हूँ ना जब मेरे दी है। चलो। पता था मुझे भूख होंगी पहले हाँ कर जी, देनी आयशा है का भी मुझे। खोलो गिफ्ट। ये एक ही हैंड राइटिंग में लिखा किसने है? जिंदाबाद। क्योंकि हमेशा का ऐसे स्किप किया हुआ था। क्या? किधर गया? ये बैठा है तो तुम्हें इतने अच्छे परफ्यूम दे रहा है, तुम्हें और क्या चाहिए? ये मुझे लग रहा है परफ्यूम लगी ही है। परफ्यूम है? परफ्यूम है ना? थोड़ी बड़ी वाली नहीं है? नहीं मेरे ऊपर पड़े, मैंने अपने यूज कर लिए हैं। हो गए हमारा हो 2-3 साल। तुम्हें इतने परफ्यूम मिल गए और कुछ चाहिए? थैंक यू। स्वापी एंड पे ये वाला डिब्बा सबको नहीं वो तो कभी भी ना दे। इसको मैं उठा के अच्छा वो तो कभी भी ना दे। वो हमें बात बंद करके ना दरवाजा बंद ये मैं ले जाऊंगी। करके पारा। कैसे लगा गिफ्ट? बहुत अच्छा। जबरदस्त। अब इस काले मुंगे में सबके ये देखो, ये लीला किसने पकड़ा? गाइस आज का दिन, आज का इवेंट जो हुआ यहीं पे ख़त्म। बहुत मज़ा आया। केक वगैरह, स्नो स्प्रे वाला तो सीन में कैप्चर नहीं कर सकी क्योंकि जिस वक्त मैं कर रही थी इसमें आई थिंक होगा, जिस टाइम मैं कैप्चर करती उस वक्त मेरी मामी से टक्कर हुई और मेरे सारे फ़ोन नीचे गिर के, इनफैक्ट मेरे ये फ़ोन भी डैमेज हुआ है और बाकी जो मेरे हाथ में फ़ोन थे वो भी बहुत डैमेज हुए हैं, ज़्यादा नहीं बल्कि डैमेज हुए हैं। तो अभी सर्दी बहुत है बाहर, मेरे वीडियो की रिकॉर्ड करी, अंदर गेस्ट हैं तो कुछ लोग सो चुके हैं, कुछ जाग रहे हैं। बाकी बहुत मज़ा आया, इवेंट बहुत अच्छा था एंड आई रियली एंजॉयड। और स्नो स्प्रे वाला और केक वाला सीन इसलिए नहीं दिखा सके क्योंकि मेरी टक्कर हुई, मेरा फ़ोन गिर गया, मेरी ग्लासेस गंदी और फिर ये सब कुछ कैप्चर करना बहुत मुश्किल था। निकलते वहाँ गेस्ट को सी ऑफ करते करते टाइम लग गया, फिर काफ़ी वहाँ शुगर लगा, वो मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी। बट आई होप यू गाइज लाइक दिस व्लॉग एंड जितने सीन्स मैं कैप्चर कर सकती थी आई कैप्चर्ड, बट sometimes it's very difficult to capture everything.
तो एक टाइम पे मुझे व्लॉग भी और वीडियोस भी साथ साथ दोनों मोबाइलों से बनानी पड़ी थी, काफ़ी स्ट्रगल थी। तो अब हम घर पहुंच चुके हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत से सभी। अब कपड़े शपड़े हम सब ने चेंज कर लिए हैं। सो सी यू गाइस इन नेक्स्ट व्लॉग, बाय बाय।